Love. Me? No. Ew. वाओ ब्यूटीफुल। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। हेलो गाइस, तो जैसे कि आप सभी को पता है कि आपका भाई ट्रेंडिंग रील्स पर चलने वाले सभी वीडियो का टोटल सबसे पहले लेके आ जाता है। तो यहाँ पे हम एक और वीडियो लेके आ चुके हैं, जैसे कि आपने प्रीव्यू में देखा। तो इस तरह का वीडियो भी इंस्टाग्राम में बहुत ही ट्रेंडिंग करे। अगर आप भी इस तरह का वीडियो क्रिएट करके इंस्टा पे डालोगे तो आपके भी वीडियो पे अच्छे खासे व्यूज आने के चांसेस है। तो आप भी इस तरह का वीडियो किस तरह से क्रिएट कर सकते हो, तो आज आपको भाई सिखाने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से जरूर देखिएगा ताकि आप अच्छे से समझ पाए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग हमारे चैनल पे नए आ ही गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप भी इस तरह के और भी वीडियो को देखना चाहते हो तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो। तो यहाँ पे आपको वेन ऐप यहाँ पे ओपन कर लेना है। अगर आपने इस वाले ऐप को यहाँ पे डाउनलोड नहीं किया तो आप इसे प्ले स्टोर से आप इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको प्लस वाला आइकन का आपको यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट के टैप करना। यहाँ पे आ जाने के बाद आपको यहाँ पे फोटोज में चले जाना और यहाँ पे आपको जो भी इमेज को यहाँ पे वीडियो पे रखना है, ओके, तो आपको उस इमेज को यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओके, तो यहाँ पे चलिए मैं इस वाले इमेज को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आपको ये करने के बाद आपको यहाँ पे जो इसका वाटरमार्क है उसको आपको यहाँ पे डिलीट करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे से आगे कर लेना। ओके, तो उसके बाद आपको यहाँ पे जो साउंड वाला आइकन दिख रहा है यहाँ पे आपको टैप करना है, म्यूजिक पे जाना है और एक्स्ट्रा फॉर्म वीडियो पे जाना है और यहाँ पे आपको ओके करना है। और यहाँ पे आपने जिस वीडियो को इंस्टाग्राम पे डाउनलोड किया था उस पर आपको यहाँ पे टैप करना है और यहाँ पे आपको डन कर लेना है। तो यहाँ पे न्यू एल्बम पे टैप करना है और यहाँ पे आपको वापस न्यू एल्बम पे टैप करना है और यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाला ऑडियो उसको आपको यूज़ करके यहाँ पे आपको इसे डन कर लेना। ओके, यहाँ पे आपको ये करने के बाद तो यहाँ पे आपको जो एस्ट्रोटिकल पीएपी होगी यहाँ पे आपको टैप करना है, स्टॉप पे जाना है और यहाँ पे आपको जो ग्रीन स्क्रीन वाला वीडियो है उसको आपको यहाँ पे ओपन कर लेना। ओके, तो आपको ये जो ग्रीन स्क्रीन वाला जो वीडियो वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आपको कुछ भी यहाँ पे टेक्स्ट यहाँ पे टाइप करने की यहाँ पे जरूर नहीं पड़ेगी। ओके, यहाँ पे मैं सभी कुछ आपके लिए यहाँ पे रेडी करके रखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पे जहाँ तक हमारा जो ग्रीन स्क्रीन, ओके, यहाँ तक आपको आ जाना। ओके, और यहाँ पे आ जाने के बाद आपको यहाँ पे इसे स्प्लिट कर लेना। ओके, यहाँ पे ओके, हाँ ओके, यहाँ तक आपको यहाँ पे इसे स्प्लिट करना है और यहाँ पे आपको इसे डिलीट करना है। ओके, तो उसके बाद आपको यहाँ पे जो प्लस वाला आइकन दिख रहा है यहाँ पे आपको टैप करना है। तो यहाँ पे मैंने दो तरह के वीडियो को यहाँ पे डिवाइड कर दिया। ओके, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी दो वीडियो को यहाँ पे स्प्लिट कर लिया। ओके, तो यहाँ पे मैंने एक बॉयज़ के लिए और एक गर्ल्स के लिए। ओके, तो यहाँ पे मैंने बॉयज़ के इमेज को यहाँ पे ओपन किया। ओके, तो यहाँ पे बॉयज़ वाले वीडियो को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे गर्ल्स का जो वीडियो तो आपको तो अगर आप यहाँ पे गर्ल्स हो तो आपको यहाँ पे गर्ल्स वाले वीडियो को यहाँ पे ओपन कर लेना। ओके, तो आपको ये दोनों वीडियो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आपको ये करने के बाद आपको यहाँ पे जो ग्रीन स्क्रीन होगी यहाँ पे आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको जो क्रोमा की वाला आइकन है यहाँ पे आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको इसे रख के यहाँ पे आपको इसे डन कर लेना। ओके, तो यहाँ पे हमारा जो वीडियो यहाँ पे पूरी तरह से एडिट हो चुका है। ओके, वो भी एकदम ये स्टेप में। ओके, तो यहाँ पे मैं चलिए वीडियो को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ कि मेरा वीडियो यहाँ पे किस तरह से एडिट हो चुका है। ओके, Love. Me? No. Ew. तो आप इस तरह के वीडियो को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ओके, तो फिर चलिए मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर गाइस।